मेरे दोस्त, अगर तुम उन लोगों में से हो ना जो सोचते हैं कि हम गेम का वीडियो डाल के दिन रात मेहनत करके बहुत आगे चले जाएंगे, बहुत बड़ा नाम हासिल कर लेंगे, तो मेरे भाई कांग्रेचुलेसन, फॉलो कर लेना। तुम एकदम सही हो, क्योंकि तुम उन चूतियों से तो 100 गुना सही हो जो केवल गेम में अपने माँ बाप के पैसे बर्बाद करना जानते हैं। इसीलिए दोबारा कहता हूँ यार, लगा रहे, एक दिन तू भी बहुत आगे जाएगा।